नमस्कार। अमोनियकम गुमी बूढ़े तथा दुर्बल व्यक्तियों के लिए सबसे उत्तम है। इसका रोगी ठंड के प्रति संवेदनशील होता है। फेफड़े में बहुत ज़्यादा मात्रा में बलगम इकट्ठा रहता है, किंतु खांसने पर थोड़ा ही बलगम निकलता है। खांसी कभी ढीली, कभी गाढ़ी गोंद जैसी बलगम जिसे रोगी बाहर निकालने की चेष्टा करता है, किंतु आसानी से बलगम निकलता नहीं है। रोगी को सांस लेने में कठिनाई होती है। रोग ठंडे मौसम में बहुत अधिक बढ़ता है और हर ठंडे मौसम में परेशानी शुरू हो जाती है। ऐसे क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में अमोनियकम गुमी 30 के सेवन करने से लाभ मिल जाता है। कैसे सेवन करेंगे? तो 30 पावर में 2 बूंद सुबह और शाम लेंगे तो इस तरह की क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस में आपको आशातीत लाभ प्राप्त होगा। धन्यवाद।